अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सबको पता है आजकल मौसम चेंज हो रहा है और सबके घरों में एक ही मसला चल रहा है, गला ख़राब, ज़ुकाम, नाक बंद और खांसी। यार ये तो हर दफ़ा ही होता है कि मौसम चेंज होता है तो ज़ुकाम नज़ला ये हो जाता है, लेकिन आजकल जो कोरोना के हालात चल रहे हैं तो ज़रा सा भी ज़ुकाम होता है या खांसी हो जाती है तो हम लोग परेशान हो जाते हैं। आज मैं आपको एक ऐसा कहवा बताऊंगी जिसको बनाकर आप बिल्कुल सेहतमंद जल्दी हो सकते हैं। आपके गले का मसले भी ठीक हो जाएंगे, ज़ुकाम, बंद नाक और खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ये बहुत ही आसान है और किचन में से ये आम चीज़ों को इस्तेमाल करके हम बना सकते हैं, लेकिन ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप ज़रूर ट्राई करें, अपने बच्चों को भी दें और ख़ुद भी। इसके लिए हमने क्या करना है, 1 कप पानी लिया है और ये उबलने के लिए मैंने रख दिया है। आप देख सकते हैं कि इसमें हल्का हल्का बॉयल होना शुरू हो गया है। अब इसमें मैं डालूँगी लहसुन के 2 जवे। आपको पता है लहसुन हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा है। ये एंटीबैक्टीरियल है, जो हमारे जिस्म में से जो बैक्टीरिया होते हैं उन ज़ुकाम के, खांसी के, उनको ये ख़त्म करता है, गले को साफ़ करता है और खांसी और ज़ुकाम में राहत देता है। ये हमारे ब्लड प्रेशर को भी ठीक रखता है, उसको मेंटेन रखता है, हाई नहीं होने देता। इसके अलावा हमें चाहिए कुछ अदरक के पीसेस। अदरक आप जानते हैं कि हमारे गले के लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आपको खांसी है, अब बार बार गला खुश्क हो रहा है, तो इसके लिए हम अदरक को अक्सर चबाते भी हैं या हम इसका कहवा बना के पीते हैं, लेकिन आप इस तरह लहसुन में इसको मिक्स करके कहवा बनाएं तो आप इसका ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। हम इसको अब एक बॉयल आने तक पकाएंगे। अब हम इसमें थोड़ी सी हल्दी शामिल करेंगे। आप सब जानते हैं कि हल्दी हमारी सेहत के लिए कितनी फ़ायदेमंद है। इसके साथ साथ ये 1 टी बैग ग्रीन टी, आप कोई भी आप जो इस्तेमाल करते हैं इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको 2-3 मिनट तक अब हमें पकाना है ताकि अदरक और हल्दी का असर पूरे का पूरा इस पानी में आ जाए। आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा आ गया है। अब हम इसको 1 कप में डाल लेंगे। ये देखें जी, हमारा कहवा तैयार हो गया। अब आपने क्या करना है, इसमें लेमन का रस मिलाना है। 1 चम्मच चीनी, या आप हनी भी डाल सकते हैं, और इसको रात को सोने से पहले पी लें। आप ये ज़रूर ट्राई करें। ज़ुकाम, नाकबंद, खांसी ये इनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये अपने बच्चों को भी आप देख सकते हैं। अगर आपको ये पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।